अस्सलामुअलैकुम माय डियर फ्रेंड। जनाब, इस वीडियो में मैं आपके लिए नज़ला ज़ुकाम का फ़ौरी इलाज लेकर आया हूँ। फ़ौरी इलाज मतलब परफेक्ट है, ये मुकम्मल कंप्लीट है। आप इस नुस्खे को इज़ा को देख सकते हैं। नज़ला ज़ुकाम जो सा होता है, ये बंदे की दिमागी कमज़ोरी की वजह से आता है। जब बंदे का दिमाग कमज़ोर होता है तो इसकी साइकोलॉजी ये होती है कि ये दिमाग में से वाइट सेल जो से होते हैं वो एक एक करके गिरने शुरू हो जाते हैं, डेड होने शुरू हो जाते हैं। तो जब वो डेड होते हैं तो वो नाक के ज़रिए बाहर आना शुरू हो जाते हैं, टपकते हैं, उससे नज़ला होता है। नज़ला बंदे की आंखों पर और दांतों पर भी पड़ता है। अगर आंखों पर पड़े तो नज़र वीक हो जाती है, अगर दांतों पर पड़े तो दांत छोटी कम उम्र में गिरने का खदशा होता है। तो नज़ला ज़ुकाम और बलगम एक ही चीज़ होती है। अगर ये गले में चली जाए तो इसे बलगम बन जाती है, और अगर नाक के ज़रिए से बाहर आए तो फिर ये नज़ला ज़ुकाम कहलाता है। मेरे भाइयों, ये शदीद सर्दी और शदीद गर्मी में होता है। शदीद सर्दी में बंदे को नज़ला हो जाए तो सबसे बड़ी बीमारी सर्दियों की नज़ला ज़ुकाम होता है, और इसका इलाज हम गलत चीज़ों को लेते रहते हैं और उससे हमें ये मतलब एक चीज़ तो परफेक्ट हो जाती है। जो पेन किलर टाइप हम लेते हैं या अर्जेंट जो चीज़ें लेते हैं, तो इससे हमें कोई फ़ायदा नहीं होता। चलो आज आपके खिदमत में मैं एक ऐसी चीज़ लेके आया हूँ, आप इसे देख लीजिएगा। तो गुले बिनफ्शा है, इसके फूल ले लेने हैं 50 ग्राम, अनार के फूल ले लेने हैं 50 ग्राम, तुलसी के पत्ते हैं तो ये ले लेने हैं 20 ग्राम, सब्ज़ चाय है, इसके 20 ग्राम के पत्ते ले लेने हैं। पत्तियाँ होती हैं, इसकी सौंफ है, वो भी 20 ग्राम आपने ले लेनी है, साफ़ कर लेनी है, उसकी डंडियाँ वगैरह अलहदा कर लेनी है। तो मुलट्ठी है, मुलट्ठी जिसे कहते हैं, 5 ग्राम वो आपने ले लेनी है। और गोरख पान बूटी है, उसके भी पत्ते होते हैं, 5 ग्राम आपने वो लेनी है। बरहमी बूटी है, 50 ग्राम आपने बरहमी बूटी के पत्ते ले लेने हैं। अच्छा, तरकीब इस्तेमाल तैयारी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, आपने इसे देख लीजिएगा। इन तमाम अज़ा को निसफ़ लीटर पानी में, आधा लीटर पानी में डालकर चूल्हे पर रखें और खूब जोश देकर जोशांदा टाइप आपने तैयार कर लेना है। सुबह शाम एक एक कप खालिश शहद का 1 चम्मच इस कप के अंदर डालना है और मिक्स करके हिलाकर पीना है। इंशाल्लाह ताला नज़ला ज़ुकाम जाता रहेगा और आराम आ जाएगा। इंशाल्लाह आज़मूदा नुस्खा है, आप इसे ट्राई कीजिएगा। खाना खाने के बाद इस्तेमाल करना है। और इन्हीं अल्फाज के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ और आपके लिए नेक्स्ट वीडियो बहुत अच्छी लेके आऊँगा।